अरे हम कहाँ कूद गए? बोले कई घर में खूबसूरत। अरे हम देश के कोने में कूद गए, इतना बताओ ना भाई, न तो हम फॉलो करवाया। वो नेटवर्क का बचा है, फॉलो करवाएगा। अब कहाँ से लग जाए नेटवर्क, बनवाए काटे फैक्ट्री में से। ऐसे देखा तो कुछ देखा तो नहीं हमारे, कौन घर है कौन द्वार है। विवेक रे यही नेटवर्क चालू है, वाईफाई वाला। उठा ले अब मनाइए। अरे आगे आगे के प्लेयर कौन चली गए? मुर्गे से खा मर। गिरा गिरा है पहले पहुंच गया। बाज ने जरा ही दे भाई। कहाँ बाहर है इसकी माँ की। चलिए जल्दी जल्दी। या एक खिनी मार के हम एक ठिनी खुश है। एक और ये 14 रहेगा। विन 24 चाहेगा तो रन के। अच्छा है विन 24 स्नाइपर। स्नाइपर M24 विन 20 में हेड शॉट मारा था। पीछे पीछे लगा बाबा। ले कार 98 ले बरे देखा बंद किया। कितना गजब चला था कुछ तो इससे राबता।
तुम्हें क्या पता? आवाज एकदम कम भवे। कंफर्म हो जाए कि हम यहाँ ढूंढने अब एक ही कदम। देख रही है, सच्चाई पे बिलीव नहीं करती है। क्या बीवी मिली है मुझे कमाल की। है अबे। रोडवा आप जा तो भाई एक गोली खा। जो ना तो पीछे देखा। अरे बहुत दूर बा हमारा अंदर है गोला तब। पीछे देखो पीछे। पीछे का देखा हम तो आगे जाते। बाकी मार दे। घर में क्यों बोले आगे तब तक। सही है। तो घर में क्यों उसे यहाँ पहुंच गया दवाई का। हेरे चला गया ताकत ही नहीं का। तो रामकुल यही है कि गया बे। घर के अंदर है। हम कहाँ गोला देखा? बनत बह रही। हम रोड बार देखा थे। हाँ वापस आओ वापस। अबे वापस से आए हमारा रिक्वेस्ट टाइम आउट बार बार लिखा था ना। नेट नहीं चलता सही से हमार। वहाँ का पार्टी करते का चिकन डिनर के। कहाँ गोली चलती है। अरे छुई जात रे बार बार सर। क्लियर गन तो हमारे पास नहीं होगा। हाँ वो तुम फोड़ने दी। हम पूछा थे तरह से। ये हमारा एक तो बार बार हमारा नेट बहुत स्लो चल रहा था, पता नहीं किसी बार बार फंसा था। रिक्वेस्ट टाइम आउट।
घर में क्या है, डांस कर रही है रहने क्या है? तय कहाँ बाहर रिटायर था जबरदस्ती क्यों मार दे, मैं तो कवर है बर्फीला आदमी। देखा तो नहीं है भी कौनो बोल अपने आप ही तो नहीं मर गए हैं। जाई हम जाई। apa sehat bang कहाँ बाहर रे प्रधान तौलर चला ही लगा है यार। अरे भैया हुआ कहाँ जाते हैं उनका सब छोड़ छोड़ भगवान जाते ड्रॉप गिरा आपका लेंस लगा के देखा स्कोप लगा के देखा ड्रॉप लगे है दौड़त बा 325 घरे के अंदर कितने पे 325 है 325 आधा उड़त बा तो हमारा तो सार रिक्वेस्ट टाइम आउट लगा था बार बार का बताई सारे है खौर बा मार गोली बरसाई मारत बा वापस चला करे करता एक पता रख पीछे बा 4 टाइम चार्ज इससे ध्यान अरे दे हाँ मर रहे गया बा मार दगा भैया एक कमरा में जोन बा आ ऊपर आ दौड़त बा एक और 325 वहीं देखा पेड़ के पीछे अरे ये तो स्नाइपर वाला है यही आगे पीछे कौन कर 325 पे आया वहाँ मिल गया घर के अंदर आएगा बाबा पथरा पीछे अरे हमारे अरे मार दिखाते देते नहीं रे सर कहाँ गवा हेल्प रिवाइव दे रहे हाँ रिवाइव दे दे कहाँ गए सारे भागो यहाँ से ये सारा बहुत बुरा डाका था बे मैंने यार ठोकर लगा स्नाइपर हमरो कुछ पियाएंगे कवर करा रहे तो मर गया का ग्रेनेड है स्मोक ग्रेनेड और के सारे घर में फेंक दे भाई हम आवत है घर में जा घर का है ही घर में पूछ सकते अरे स्टन ग्रेनेड बा फेंका था फेंक दिया पे मत देखा फटी हाँ पंप फेंक ही लगे हम फेंका भाई के कुछ नहीं फेंके ना भाई अरे आवाते वो लड़की एक स्टन ग्रेनेड फेंका स्नाइपर शूटिंग करता है
एक ड्रिंक के लिए तो बताइए रहन के। स्टन ग्रेनेड कहाँ फेंकी बताओ। 325 फेंक दे। आगे पेड़े लगे स्टन ग्रेनेड फेंका हुआ। कई नंबर हुआ, नंबर वाला बताओ। हाँ बा